नमस्कार जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू माय चैनल स्माइल विथ राजा आ वीडियो फास्ट टू लास्ट तक देखिए चैनल को सब्सक्राइब करने पाखे थी बेल आइकन क्लिक करा टोटाली भी भूलु नहीं लाइक कमेंट शेयर करूँ आ समस्ते केमती अच्छा भले अच्छा ना मु तो भले अच्छी आशा करें आपण मैंने बहुत भले था ठीक अच्छे चलते वीडियोटा देखा और एंजॉय करवा आज दिन मोर केमती गला आप निश्चय जानीपारे सरीगला आ मुझे पूरा रेडी होगले खाली पुक रेडी कर अच्छी तो रेडी कर सारापर खुआदेवी सी स्कूल जीव तापर ठीक अच्छे जेजा कम जेजा सब बाहरी जी तापर सन्ध्या को आसला आप देखा हाँ हाँ भिडियो देखो पूरा एंजॉय करूँ प्लीज आउ टे मैंने कौन कह लाइक कमेंट शेयर करूँ जो मैंने देखुं मो भिडियो प्लीज मत कमेंट कहूँ मुझे जानीपारि मो भिडियो कौटी किए देखुं तो ठीक अच्छे मुझे रोचे पुणी सन्ध्या बेलू सहित कथा रोटी এইটি দেখন্তু এইটা কি পেস্ট ଆପଣ ମୋ ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଲେ ଆପଣ ନିଶ୍ଚୟ ଜାଣିପାରିବେ। ଏଇଥିରେ ମୁଁ ଲୁଣ ଆଡ୍ କରିନେଲି ଆକୁ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରି ଗରମ ତେଲରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ବଲ୍ କରିକି ଛାଣି ନେବି କାହିଁକି ନା ଏଇଟା ମୁଁ ତରକାରୀ ବନେଇବା ପାଇଁ ଯାଉଛି। ତ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଯେତିକି ପକେଇବା କଥା ପକେଇ ନେଲି ତାପରେ ଖରିକାରେ ଟିକେ ଓଲଟେଇ ନେବେ ଆଉ ଓଲଟେଇ ସାରିଲା ପରେ ତାପରେ ତାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଫ୍ରାଏ କରିନେ ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ହେବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। तो ये देखो गोल्डन ब्राउन कलर अलरेडी हो गला तो मुझे गोटे प्लेट काट नौ मोर जी आवश्यकता है मुझे बनई नेली आउ सी जो तेल रहा से तेल में मुझे गोटा गरम मसला ही आड करनेली तापर आमर आवश्यक अनुसार पियाज पियाज मैंने ये मुझे दुईटा देती कहीं मुझे 4-5 जन खावा बनाऊँ तो ये मुझे 2टा पियाज आड करने पियाज टाक भल भाव गोल्डन ब्राउन कलर हाँ पर्यटन आम भाजी ना ये देखो पियाज भाजी हो गला तो ये मुझे गोटे चामच हल्दी गुंड आड करनेली आउ लंका पाउडर जो देवी से मुझे गोटे छोट चामच देती बेसी लंका गुंड देनी तो सेटा तो आपण हिसाब से देपारती आपको केतिक स्पाइसी दरकार यहाँ अदा रसुण पेस्ट ये मुझे 2 चामच आड करने गले आ बेसी मसला ही यूज कैनि धनिया गुंड हो जीरा गुंड हो ये सब मुझे किसी भी दिएनि आउ कि तरकारीटा बहुत बढ़िया लगे तो प्लीज एमती बनातु तो देलापर आपको मुझे मिक्स कर मिक्स कला भितर ये मुझे कौन कर 2टा टमाटर आड करनेली आईटी मुझे मीट मसला आड करने यहाँ ऑप्शन बट यहाँ देले बहुत बढ़िया लगे तो चिकेन मसला भी आड कर सेमती किसी ना आपको भल भाव में मिक्स करने किंतु सब मीडियम फ्लेम रे ही आम मसला कषा कहीं मसलाटा जली जाए आउ ये मुझे स्वाद अनुसार लुण आड करने गली आड कला भितर आपको भल भाव में आम मिक्स करनवा आधे मुझे पानी टोटाली भी आड करने से तेल और मसला पानी ही होगला आईटी मुझे सीजा आलू आड करने आ कंचा आलूटा आपड़ देपारे बट कंचा आलू एत भल लगे मुझे थे बनई तो माने एतेटा टेस्ट लगिलानी कि सीजा आलू बहुत बढ़िया लगे तो देखो केते सुंदर देखा पाटर नाड़ आसी जाऊँगी मोर आमती बना हम आम खाइबा तो देखो ये मुझे से जो कषि सारापर आलू मसला को 5 मिनट कषि नहीं सारापर मुझे पानी आड करनेली पानी टी अधिक दबा कहीं जेहेतु पकुड़ी तरकारी पकुड़ीटा माने पानीटा टी टाणी निए तो से बेसी पतला झोल आम करवा ये मुझे घोड़े 5-10 मिनट छाड़ी नेबी कहीं मसला लुण आलू पूरा भल भाव मिक्स हो दरकार तापर देखु ये तरकारी फुटी आसला बास्ना तो कहले न सरे आपण मैंने न बनईकी खाइले आप टोटाली भी बिलीव करें एत सुंदर बास्ना आसुची ये मुझे कौन करना जो पकुड़ा रखी थी आम फास्ट पकुड़ी जो बनई से गोटे पर गोटे एमती पकई नेबी पकई सारापर आपको बेसी समय टोटाली भी फुटेबानी ये मुझे पकई सारापर रिसेंटली बंद करदेवी आमर गैस टाक कहीं पकुड़ा बहुत नरम हो तो से गैस अलरेडी बंद कर नहीं आ देखो पकईदे कलरटा भी बहुत सुंदर लगुच ना देखापी पाटर पर लाड़ आसी जाऊँगी ये मुझे गरम मसला माने डालचीनी आउ इलायची टाक मुझे पाउडर बनई मुझे आड करनेली आपड़ चाहिए मार्केट गरम मसला भी यूज करेंगे बट मुझे निजे बनईकी देती देखो तरकारी रेडी तापर मुझे कौन करी ना एबे तो तरकारी रेडी होगला सकाल मुझे चकुली पिठा जाऊँगी बनईदेवी चकुली पिठा आउ फ्रिज धनिया चटनी अच्छी आम खाई नेबू तापर कौन कली कौन ना आप निश्चय देखिपारे आ वीडियो प्लीज देखूँ आउ एंजॉय करूँ आज दिनटा मोर केमती जाऊँगी। Hey there. Subscribe to my channel. Hi. And also press this Uthu bell na? icon. हाँ जा गाते जा टाइम हो गला ऐसे ये देखंतु गुन्नू मोर पाठ पढ़ुची केमती नंगु मंगु होगी बाबनी कौन पढ़ुच तमें हीरो सी पूरा बिजी से बिजी पाठ पढ़ारे करुची कपड़ा सफा कर सुखेबी आ 4 मिनट अच्छे ठीक अच्छे कम सारे आ राति कौन रोसे है नाला से तो मुझे आपण मान सहित निश्चय सेयार करी टीवी बंद कर
ସରିଗଲା ସଫା ମାନେ ନିଶ୍ୱାସ ମାରିବାକୁ ଟାଇମ୍ କେତେ କାମ ଆକୁ ସଫା କରେ ଘର ଝାଡ଼ୁ ରୋଷେଇ ମାନେ ମୁଣ୍ଡ ପୁରା ଦିମାଗ ଖରାପ ହେଇଯାଉଛି। କପଡ଼ା ଧରିକି ବାହାରକୁ ଚାଲେ ବ୍ୟାଗ୍ କଥା ସବୁ ଭରି ଦେ ତ ସରିଗଲା ନା ଠିକ୍ ଅଛି ଏବେ ଯାଉଛି ବାବାନି ପାଣି ପାଣି ବାଥରୁମ୍ ନା ପାଣି ଏବେ ବାହାରିବ ବାବା କେତେ ସଫା ଦେନ୍ ବାଲ୍ଟି ଶୁଖି ଯାଇଛି କାଢି ହେଇ ସାରିଲାଣି ଗୋଟେ କପଡ଼ା ମୋଡ଼ ଖାଲି ଶଇଲା କପଡ଼ା ଏବେ ଆସ ପୁଣି ପାଣି କାଢିବ ଆଗେ ଶୁଖେଇ ଦିଅ ପୁଣି ପାଣି କାଢିବ ମତେ ଉଠେଇକି ନେଇଯିବ ଠିକ୍ ଅଛି ଦେଖନ୍ତୁ କପଡ଼ା ରେଡ଼ି ମୁଁ ଶୁଖେଇ ସାରେ ତାପରେ ପୁଣି ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳକୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେବି। ଏରା ତ ଶୁଖି ଯାଇଛି ଆଉ ଅଳ୍ପ ଟିକେ ଟିକେ ଶୁଖିବ ରଖିଦେ ମୁଁ ନେଇଯାଉଛି ବାବା ନା ରଖ କିନ୍ତୁ ଗଛରେ ଟିକେ ପାଣି ଦେଇଦିଏ दीपू नीचे है हाँ एठी भी अच्छी आलवेरा गछ गोटे मंदार गछ लगे पानी काई खाऊ गुनु पानी देवा सरीगला सका संजे पर्यंत मैंने निश्वास मारिया को टाइम होनी कंदू मटर आलू तरकारी बसची हाँ गरम मसला आइंस भी खाइबनी फ्रिज रखी देना आइंस भी खाइबनी हैं आइंस बोल बोले आइंस भी खाइबनी उड़न उड़न हैं आइस कौन खाई खाइबनी कौन के मटर तरकारी इडली किए खाइब जल्दी जल्दी आस उड़ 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 ना किए खाइबनी कौन पाई इंडक्शन रे बनैम जेहेतु मुझे जो स्टील इडली कुकरटा ही व्यवहार करमी आउ रसटा ऊपर थुआई कि बाहर कर तो यहाँ टे स्टीलटा ना जल्दी हो जीव तो से पुआ को भोक कलानी टे करके मुझे दिए से खाईद तापर आ कौन करी पानी बसई नेली आठी पिठ भी
ओल्हे देवी तरकारी तो रेडी केमती देखा कहे प्लीज। ये ही बनइबी पानी पानी ताती गलानी एबे मु एटा रखिदेवी। बसई देले एटा गोटे सीटी देला पर हे जो गोटे सीटी दब ही ठीक अच्छे मुझे कम सारे अपन सहित कथा भी बाबुनी सीरियल टाइम है लगा हम देखे आमर तो पूजा हेनी आपण मैंने जानते अणसुदिया हो ठाकुर घर पूरा खाली ऑलरेडी ये संध्या भी हो गला एबे 6:40 देखो केते दिन अच्छे इडली रेडी हो गला एबे मैं काढ़ी दिए इडली घुगुनी रेडी हो गला गुन्नू बस खाऊे लाइट लगे देख केते सॉफ्ट इडली हो इडली कुकर रे बनवाई इडली कुकर रे बनवाई मात्र 5 मिनट ही टाइम लगे 5 मिनट यस आधा मिनट लगे देखो रेडी हो गला पुआ भी खाऊे पुआ ना टिके मते पुआ केमती अनु टिके मते तो मुँह टे देखे अनइलु मते पुआ खाऊे भल कि नहीं पानी नहीं नु भल लगे तापर एठी मु आ गोटे भारी भी बसई नेली बहुत सॉफ्ट इडली देखो एमती बहुत सॉफ्ट इडली जापारे ठीक अच्छे इडली घुगुनी रेडी हो गला आउ इडली कुकर बनवाई मात्र 5 मिनट टाइम लगे 4टा दे 5टा दे छोट इडली तो बड़ इडली जोटा अच्छे से गोटे प्रोसेस मुझे बनइबी मैंने एपटे केमती इडलीटा बनाली से आउ के सेयार करी जो दिन मुझे बनइबी टी आम अणसुदिया सरीज आउटे गोटे न्यू माने गोटे यूनिक स्टाइल माने इडलीटा बनाती आउ से जो पेस्टा केमती बनाती आउटा केमती प्रोसेस इडली छांचे देकी बनाती से निश्चय मैंने करी आए रोचे बाय बाय समस्ते भले रुहतु खुशी रुहतु देखला पर जब भल लगू तो प्लीज मत कमेंट निश्चय जनइबे गुनु गुनु बाय कर दे बेटा बाय कर दे हाँ बाय कर ना बाय मो पुअर बहुत इंटरेस्ट मो ना कि ना मो पुआ ना कि मो चैनल को निश्चय सब्सक्राइब करने तो आम रोचु काली आउ 9 लक्ष आप निश्चय देखा बाय बाय।